الرجيم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبهنا استعين وهو المعين الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للموحدين والنار للملحدين والمنكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين مولانا مولى الكونين جد الحسن والحسين عبد القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد ولا سيما على ابن عمه ووزيره ووصيه وخليفته مطلوب كل طالب غالب كل غالب مولانا علي بن ابي طالب اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين اذهب الله عنهم الرس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وعلى محمد ولعنة الله على اعدائهم اجمعين من هذا إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون صلوات عزیزان گرامی مرتبط اس ماہ مسعود اور مبارک ماہ رمضان مبارک میں آپ سب کو سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ یہ عید اکبر ہے کہ یہ مبارک ہو اور اس مہینے میں جتنی تقریبیں ہوں گی اگرچہ اس میں ہر روز کے ٹاپکس ڈفرینٹ ہیں مختلف ہیں لیکن مجموعی حیثیت سے ایک مخصوص موضوع معین کیا گیا ہے کہ انسان کی جسمانی اور روحانی مشکلات و ضروریات کا حل اسلام کی نظر میں اس موضوع کے تحت مختلف موضوعات سے گفتگو ہوگی فی الحال گرچہ مجھے اسی موضوع کے اوپر ہی بولنا چاہیے تھا اس سے ربط دیتے ہوئے مختصر انداز میں اور ٹائم معلوم نہیں ہے کہ کس قدر ہے کہ آئندہ یہ پتہ چلے گا کہ کس قدر ہے اور کل کے بعد یہ محسوس ہوگا کہ لوگ کس قدر ہیں تو اسی اعتبار سے میں آپ کے سامنے جو حقیر سی معلومات ہے وہ پیش کروں گا سرے دست میں نے آئے کریمہ آپ کے سامنے پیش کی ہے اس موضوع سے متعلق گزشتہ ہماری طریقے جو رہے ہیں وہ زیادہ تر یہ رہے ہیں کہ کوئی ایک بڑے سورے کا انتخاب کرتے رہے ہیں اور اس پر ہر آیت پر تفسیر کرتے رہے ہیں جو ایام خاص تھے انہیں آیات سے ریلیٹ کر کے مجلسیں بھی پڑھ دیتے رہے ہیں اور وہ تقاریریں میری چھپی ہوئی بھی ہیں انگریزی میں سورہ یوسف کے اوپر ہے سورہ لقمان کے اوپر ہے جن لوگوں نے وہاں پر فیض اٹھایا اور اس کے بعد انہوں نے انگریزی میں اس کو کیا وہیں پر کچھ برادران تھے جو انگریزی میں ترجمہ کرتے تھے وہ چھپی ہوئی شکل میں بھی ہیں اور میرے پاس وقت نہیں ہے میں ضرور دیتا آپ کو اولنڈو میں ڈاکٹر علی کے پاس موجود ہیں آپ کو منگا سکتے ہیں اب خلاصہ یہ کہ طریقہ یہ تھا اور اس میں مختلف موضوعات آتے تھے خود آیات کے ذیل میں تو اب ظاہر ہے کہ وہ کوئی ایک سورہ میں نے خاص نہیں اپنایا ہے لیکن میں صحیح اور کوشش یہ کروں گا کہ ان مضامین کے تحت قرآن زیادہ سے زیادہ استعمال ہو اس لیے کہ سب سے پہلا مصدر اور سب سے پہلا گویا ہمارا سورس اور ملجا اور ماوا جو ہے وہ قرآن ہے
हम कुरान ही से इत्तखास करते हैं, मतालिक को लेते हैं, और जहाँ पर कुरान ज़ाहिरदारी में भी समझ में नहीं आता और ख़ुद उसके ज़ैल में मासूमीन के फरमान क्या हैं, वो दूसरा मंबा और सोर्स है, उसको ले आते हैं सपोर्ट में कि मासूमीन ने क्या फरमाया। ज़ाहिर कि कुरान मजीद बाज़ मवाक़े पर सराहतन गुफ्तगू की है और बाज़ मवाक़े पर कुरान मजीद ने मुजमल गुफ्तगू की है, बहुत ही मुख्तसर, तो उसकी तफासील और उसका बयान मासूम की ज़बान से जो कुछ हासिल हो सका वो बयान होना चाहिए। तो इसलिए कि हक भी उन्हीं का है, मुखातब ज़्यादा बात को बेहतर समझ सकता है बनिस्बत इसके कि जो गायब है, क्योंकि हम हाजिर नहीं थे उस वक़्त जब कुरान नाजिल हो रहा था, तो असली मुखातब मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम थे। ये भी आपको अंदाज़ा है कि जैसे मैं इस वक्त तकरीर कर रहा हूँ तो जो लोग मेरे सामने हैं, मेरी कैफियत और अंदाज़ा और हाथ पैर का चलाना और इशारे जो हैं उससे अल्फाज को मिला के तब मतलब निकालते हैं, उसी तरीके से कुरान मजीद भी है, तो अब सही मतलब वही बता सकता है जिसके सामने कुरान ढल ढल के आया है, वही इसे सही अदा कर सकता है, सही गोशे उसके उजागर कर सकता है, रोशन कर सकता है। इसलिए ज़रूरी है कि हम मासूमीन अलैहिस्सलाम की तरफ रुजू करें। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद दुरूद पढ़े मोहम्मद वाले, ये 13 मासूमीन इन्हीं मनाजिर से गुजरे हैं और वो कलाम इलाही के संदूक और उसके मरकज़ हैं। और दूसरा जो कुछ भी मसला है वो तफसीली तौर पर वही बयान कर सकते थे, इसलिए कि अल्लाह अपना गुफ्तगू का ज़रिया उनको करार दिया है। हम और आपको जो भी ये कुरान भेजा है, ये भी हकीकत है कि अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये ना फरमा दें कि ये अल्लाह का कलाम है तो हम ये भी नहीं जान सकते कि ये अल्लाह का कलाम है। इसके मानी ये हैं कि असल ज़रिया अल्लाह से गुफ्तगू का वो सिर्फ पैगंबर ख़त्मी मर्तबा था, लिहाजा वास्ता जब उधर से पहुंचाने का वो हैं तो इधर से भी ले जाने का वही हो सकते हैं, कोई और कौन वास्ता हो सकता है। तो ये जहन से निकाल देना चाहिए कि वास्ते की ज़रूरत नहीं और हम डायरेक्ट खुदा तक पहुंच सकते हैं। जब उसने डायरेक्ट आपसे गुफ्तगू नहीं की है और आपको खिताब नहीं किया है, एक उसने ज़रिया करार दिया अपनी बात को पहुँचाने का, तो तुम भी अपनी बात और अपनी गुफ्तगू को पहुँचाने का ज़रिया उसी को करार दो। गोया उससे इनकार खुद खुदा के बनाए हुए कानून से इनकार है, और हर इंसान पर फर्ज है कि इनकार ना करे और कबूल करे। खुद इंसान की तमाम तर ज़रूरत और मुश्किलात जो कुछ भी हैं उसकी, जाहिर है कि खालिक खुदा है, वो खल करने वाला इंसान को, वो पैदा करने वाला इंसान को, इंसान अपने से तो खल नहीं हो गया, अपने से तो नहीं पैदा हो गया जैसा कि बहुत से लोगों का ख्याल है, ऐसा कि फैलन ये बहस मेरी नहीं है, तो खाली इशारतान कुरान के नुक्ते नज़र से और साहिबान अक्ल व फिक्र के एतबार से बहरहाल कोई खालिक है, ऐसे इंसान खल्क नहीं हो गया, पैदा नहीं हो गया।
और जो खालिक है, बनाने वाला है, जिस चीज का वो सनअतगर होता है, वो खुद उस शय की तमाम तर जरूरतों से वाकिफ होता है। वो इल्ला खालिक नहीं है, सनअतगर नहीं है, वो सानिअ नहीं है, वो हर पेचो खाम से वाकिफ है। जैसे कि आप रोजमर्रा की जिंदगी में देखते हैं कि कोई इंस्ट्रूमेंट भी तैयार करने वाला तैयार करता है तो हर चीज को जानता है कि कौन से सुराख इसमें, कौन से नट हैं, कौन से बोल्ट हैं, क्या लगेंगे। उस एतबार से चूंकि उसने बनाया है, उसे पता है। और वो लोग जानते हैं जिनके सामने वो चीज बनाई जाती, अगर वो हैं सामने तो देख रहे हैं किस तरह बन रहा है, तो उनको मालूम है। तो वो भी सही तरीके से जब दोबारा इसमें से चीज हटाई जाएगी तो सही वही रख सकते हैं जिन्होंने बनते देखा, दूसरे नहीं रख सकते। अब दूसरे देख लें उसके बाद शायद रख सकें, ता ये फर्क है। अगर देखने वाले में ऐसी कैफियत है कि वो डिफेक्शन पैदा हो जाता है, देख तो इधर रहे थे, सोच कहीं और रहे थे, तो आंख तो खुली है मगर चूंकि जहन कहीं और है, तो बसारत सामने है लेकिन बसीरत पर पर्दा है, तो फिर वो नहीं देख पा रहा सही मानों में। आंख तो उधर ही है मगर समझ नहीं पाया ये वाला पहले लगाया था कि वो वाला पहले लगाया था। तो ऐसे आदमी की जरूरत है या ऐसे देखने वाले की जरूरत है कि उसका जहन किसी भी तरीके से फरामोशी का शिकार ना, ताकि वो देखे रहेगा तो वैसे ही वो करेगा। मेरा हदफ सिर्फ ये है कि इस खिलकत जिसको इंसान कहते हैं, इसकी खिलकत खुदावंद मुताल ने की, वो हर इसकी जरूरत, मुश्किलात और हर हाजत से वाकिफ है। और जिनके सामने बशरियत की तखलीक हुई है वो जानते हैं कि बशरियत की जरूरियात क्या है। दादा उसने अपने कवानीन बना के उन्हीं लोगों के हाथ में दिया है कि ये बशर जो कि कुछ नहीं जानते हैं, इनको तुम हमारी तरफ से पहुंचाओ और ये बताओ कि हमारे कवानीन ये हैं जो तुम्हारी जरूरत के मुताबिक, और जहां पर उनको इस हाजत में कोई मुश्किल पैदा हो कि हमारे कानून को सही तरीके से कैसे अपनी जिंदगी पर फिट करें, जब ये मुश्किल पैदा हो तो तुम उसे फिट कर करके दिखाओ, ताकि लोगों को बताओ कि भाई ऐसे और ऐसे इस जरूरत पर ये कानून फिट होगा, इस जरूरत पर, इस हाजत पर ये उसूल और तरीका है, इसके लिए खुदा ने इनको मुंतखब किया। अब इनकी जिंदगी हमारे लिए इसलिए मॉडल और नमूना हो गई कि तरीका जिंदगी का सही और हाजत पर किस चीज से इस हाजत को हम तमाम करें ये बताएंगे, इसलिए ये नमूना बन गया। वरना हमें नमूना की जरूरत ही नहीं थी। अगर हम जानते होते कि किस तरह इस्तेमाल होता है, क्या जरूरत हमारी कैसे पूरा हो सकती है, तो फिर हमें इनकी जरूरत ही नहीं थी। लेकिन चूंकि हम तो बन रहे थे उस वक्त, तो हमें खुद की तो आगाही है नहीं। दादा ये है कि हम खुद भूले हुए अपने आप को, यही कर करके सिखा सिखा के बता बता के हमको हमारी फरामोशी से याददाश्त की तरफ ले आए कि हमको कैसे रहना चाहिए, कैसे उठना चाहिए, कैसे बैठना चाहिए। सबसे ज्यादा इंसान की हाजत और जरूरत जो भी है, क्लीदी तौर पर, मरकजी तौर पर, हर इंसान को आप देखेंगे परेशान नजर आएगा दुनिया में, जहान में, उसकी परेशानी की वजह जो है वो ये है कि वो अपने खालिक और अपने सानिए को भूल बैठा है। अगर वो अपने खालिक और सानिए को याद रखे तो उसकी
50% मुश्किलात जो हैं ज़हनी रूहानी फिक्री ऐसे ही ख़त्म हो जाए, उलझन उसकी ख़त्म हो जाए खुद ब खुद। इसलिए कि जो खालिक है उसकी याद, जब उसकी याद की तरफ आप होंगे, उसकी तरफ मुतवज्जे होंगे, तो उसके तकाजे पूरा करना शुरू करें। जब उसके तकाजे याद के शुरू करेंगे पूरा करना, तो खुद ब खुद जिंदगी की मुश्किलात हल होती चली जाएंगी। आपको कोई जरूरी नहीं होगा उस वक्त की याद जो है नहीं इस हैसियत से कि आपके ऊपर ये बर्डन है, आपके ऊपर ये बोझ है, इसे करना ही करना है, क्या करें, बड़ी मजबूरी है, बड़ी परेशानी, न मजबूरी है न परेशानी न कोई उलझन है। दीन उलझनों से सुकून में ले जाता है, क्या नहीं है कि सुकून से उलझन की तरफ ले आता है। जिन लोगों के अफकार ये हैं कि सुकून से उलझन की तरफ ले आता है और दीन के बाजी हो जाते हैं, उनको भी चैन जहान में नहीं मिलता, मगर ये कि जब तक वो किसी न किसी फिक्र के पाबंद हो जाए, जब फिक्र के पाबंद होंगे तो सुकून मिलेगा। मुमकिन है बास फिक्रें ऐसी हैं कि वक्ती पाबंदी से सुकून मिल जाए, मगर ये फिक्रें जो है बशर की इजाद करता है, तो जाहिर है कि ये फिक्रें खुद मुलविस हैं ऐसी चीजों से कि इनके अंदर कमाल नहीं है, नक्स है। तो नक्स कभी किसी नक्स को कमाल तक नहीं पहुंचा सकता, इसलिए वो उलझनों में चंद वक्तों के लिए तो मुमकिन सुकून पा जाए, लेकिन फिर थोड़ी देर के बाद फिर उलझन में मुब्तला है। लिहाजा वो चीज इस मुश्किल को, इस उलझन को, इस परेशानी को दफा कर सकती है कि जो खुद कामिल हो और कमाल रखती हो। कमाल मुतलक अगर कोई है तो सिर्फ खुदा है, और उसका बनाया हुआ कानून कामिल है। कुरान मजीद के आप तारीख में जाइए तो पैगंबर फरमाते हैं कि खिलकत आलम, यानी इंसान और बशर की खिलकत नहीं बल्कि कायनात की खिलकत से हजार और हजार, इन दोनों को आप मल्टीपल करें तो वो लाख बन जाता है। उतने साल पहले अल्लाह ने कुरान की खुद तिलावत फरमाई, और कानून और दीन जो है सारा वो कुरान मजीद है। इसका मतलब खिलकते आलम से पहले उसने अपने उसूल को मुरत्तब शक्ल में अदा कर दिया था। बाद में नहीं है, पैगंबर की हदीस है, पैगंबर का फरमान है। इससे ये साबित होता है कि उसने हमारे खिलकत से पहले हमारी जरूरियात का ख्याल रखा, और जिस तरह से, जिस तर्ज पर हमें खल्क करने वाला था उसी तर्ज पर पहले कानून बना दिया, और फिर उसके बाद खल्क करके ये कानून इनायत फरमा दिया। लिहाजा सबसे पहली चीज ये है कि हमें उस खालिक की याद की तरफ पलटना चाहिए। आप ये देखें कुरान मजीद ने बाज अहकाम जो होते हैं, इन अहकाम को जैसे आप अहकाम समझते हैं कवानीन, इनको खिताब किया है तो ईमानदारों से खिताब किया, उसने कहीं पर किसी और का तस्करा नहीं किया, या अल्लज़ीना आमनू, या अल्लज़ीना आमनू, मुक्कल जगहों पर ईमानदारों से खिताब किया। लेकिन ये लफ्ज कि इंसान बिमा हुआ इंसान कुल इंसान आलम, कायनात के तमाम इंसानों से खिताब इबादत के लिए कर रहा है, या अय्युहन्नास उबुदू रब्बकुम, ऐ दुनिया के लोगों तुम अपने परवरदिगार की इबादत करो। रब्बकुम, रब की लफ्ज लिया है, ये नहीं कहा कि अल्लाह की इबादत करो, अल्लाह के नाम से नहीं याद किया उसने, इबादत तो सारे लोगों को कहा उसने, उसमें काफिर भी है, मुशरिक भी है, मोमिन भी है, मुनाफिक भी है। इसके मानी ये है कि काफिर की भी मुश्किल हल होगी इबादत से, मुनाफिक की भी मुश्किल हल होगी इबादत से, मुशरिक की भी मुश्किल हल होगी इबादत से, और मोमिन की मुश्किल तो हल होनी ही है इबादत से। यानी अगर इन्हीं चार किस्मों में तकसीम हो गई पूरी इंसानियत, तो कुल इंसानियत को अल्लाह का खिताब कि तुम इबादत करो,
और इबादत करते वक्त फिक्र ये ना रखो कि किसकी इबादत कर रहे हो, बल्कि इस तरफ तवज्जो रखो रब्बकुम जो तुम्हारा पालने वाला। इसके मानी यह है इबादत वो बदल में मांग रहा है, तुम्हें कुछ दे के मांग रहा है, यानी ये कि आपको उसने हयात दिया, आपको उसने जिंदगी अता फरमाई। खालिस सबसे बड़ी नेमत कायनात में जो आपको मिली हुई है वो यही एक सांस का लेना है, ये सांस का जाना और ये सांस का आना। अगर यही एक लम्हे के लिए रोक दे तो सारी अकड़ आपकी खत्म हो जाए, फिर आप मोहताज हो गए, आप दूसरे उठाएं तो कहीं दूसरी जा ले जाएं, नहीं तो ताफुन आएगा तो कुत्ते उठा ले जाएं, जानवर जो है आप पर हमला हो जाए। तो सबसे बड़ी नेमत यानी सबसे बड़ी परवरिश उसकी जानिब से अगर कुछ है तो ये है कि एक सांस का आना। उसके बाद फिर इसी सांस के कायम और दायम रखने के लिए इंतजाम करना, ये सांस बाजी रह जाए आपकी, कुछ दिन सांस चलती रहे, इसका भी इंतजाम करना, ना करता वो ये चीजें ना बनाता वो, ये हवा का इंतजाम ना करता वो, ये ऑक्सीजन ना पैदा करता वो, ये निदान आलम इस तरह ना करता, तो आपकी ये सांस ना आती ना जाती, ना आप होते ना आप जिंदा रहते, ना आपकी खिलकत सही होती। और फिर उसके बाद इस निजाम की परवरिश, आप ये देखें कि कायनात आलम में हर शय एक दूसरे से मुत्तसिल है अपनी परवरिश में, कोई किसी से ऐसा नहीं है कि बेगाना है, सब एक दूसरे के मोहताज है। और ऐसा बनाया उसने, और बनाने के बाद किसी शय से ये नहीं कहा, आप पूरा कुरान मुतालिया कर डालें ढूंढ लें, किसी शय से नहीं कहा कि तुमको मैंने इसलिए बनाया है कायनात कि तुम इसे हासिल करो, न चांद से कहा कि कायनात इसलिए बनाया तुम्हारे लिए है, न सूरज से कहा, न ही हैवानों से कहा, न चरिंदों से कहा, न परिंदों से कहा, न निजाम कायनात में किसी फर्द से, फकत कहा तो एक इंसान से कि मैंने पूरी कायनात ढाला है सिर्फ तेरे लिए। तो आप सोचेंगे कि जब पूरी कायनात बनाया तेरे लिए तो आप तेरी अहमियत कितनी बुलंद है, तेरी अजमत कितनी बुलंद है मेरी नजरों में, तेरे लिए मैंने ये सब बनाया है, तो कम से कम यही सोच के मेरे सामने झुक जा कि तूने मुझे इतना दिया है तो मैं तेरी ही इबादत करने के लिए तैयार हूं, किसी और की इबादत नहीं करूंगा। रब्बानियत का तकाजा यह है कि कायनात की हर फर्द का सर उस अल्लाह के सामने झुक जाना चाहिए, उस रब के सामने झुक जाना चाहिए। और जब रब मान लिया आपने, एक एक लम्हे के लिए आपका तसव्वुरी हो गया कि सब उसी का अता करदा, उसी का दिया हुआ है, उसी का बनाया हुआ है, उसी के हम हैं, तो जब उसी के हैं तो उसके खिलाफ कहां से हो सकते हैं, उसे दुश्मनी के क्या मानी है, उसे मुखालिफत के क्या मानी है। इसीलिए तो कहता है कि या अय्युहल इंसान, क्या तुझे ये दुनिया की रौनकें गुरूर में डाल रही हैं, तो गुरूर क्यों करता है, कम से कम अपनी खिलकत से लेके अपनी पूरी हयात के बारे में सोच कि किसने तुझे बनाया और कैसे तू जिंदा है, लिहाजा मेरी रब्बानियत को सोच और उसके सोचने के बाद मेरी इताअत और इबादत का ये उबुदू रब्बकुम। उसके बाद भी रब्बानियत के साथ अल्लज़ी खलक़कुम जिसने तुझको खल्क किया और जिसने तुमसे पहले वालों को भी खल किया है, ये सोचे जैसे तुम्हें खल किया तुम्हें खताब कर रहे हैं, सबको यानी पूरे इंसान को जो भी तुमसे पहले थे उनको भी इसी ने खल किया इसी ने बनाया, ये सब तुम करोगे तो शायद ये तकून के मानी इस वक्त जो है गर्चे लफ्जी में आना तकवा के हैं, ये तकवा कोई मानी नहीं रखता है सिवाय इसके कि उस वक्त फिर तुम्हारी जिंदगी पुरसुकून हो जाएगा। नहीं तकवा ये है कि आप जो है किसी से आपका कोई लगाव ऐसा न रह जाएगा कि जो अल्लाह की नजर के खिलाफ हो, और जो अल्लाह की नजर के मुताबिक हो इसी का नाम सुकून है।
इसी का नाम करार है, इसी का नाम इत्मीनान है। इसीलिए उसने कहा है तुम में जो ज्यादा पुर इत्मीनान होगा, पुर फिक्र ऐसा जो सिवाय अल्लाह के और कुछ भी नहीं है, पुर ख्याल इस तरह का सिर्फ खुदा ही खुदा है उसकी नजर में, मर्दी खुदा उसके सामने है, तो वही शख्स जो है साहिब इज्जत, साहिब अकरम, साहिब करामत। नहीं, लेकिन मैं ये आपको बताना चाह रहा हूं कि यहां पर महफूज रहो, गुनाहों से महफूज रहोगे, सुकून रूहानी, सुकून कल्बी आपके दिल में खुद ब खुद पैदा होगा, इत्मीनान होगा आपको, सुकून पैदा होगा आपको कि हमने उसके सामने और उसकी नाफरमानी कहीं से नहीं की है। बिल्कुल सादे लफ्जों में आपके सामने हर चीज सही और कोशिश कर रहा हूं कि हर निगाह तक पहुंचा दूं। उन इबादतों में से इबादतों की बुनियादें जो रखी उसने, किस बुनियाद पर? सिर्फ इस वजह से कि इन इबादतों के जरिए तुम अपने अंदर सुकून और करार पैदा करो, इन इबादतों के जरिए अपने तमाम तर जिंदगी को संवारो। दायरे आपकी नजर में अल्लाह जब रहेगा, वो परवरदिगार जब रहेगा, उसकी मर्जी रहेगी। देखिए मोमिनीन को खिताब करके उसने यही बयान किया कि एक ही चीज तुमको मिलने वाली, वल्लदीना आमनू वामिलुस्सालिहात, जो लोग ईमान ले आए, अमल सारे अंजाम दिए, उलाइक यदखुलूनल जन्ना, वही लोग जन्नत में दाखिल होंगे। अब वो जन्नत किस बात के लिए जन्नत? अगर यही उलझने और यही परेशानियां, यही मुश्किलात यही जैसे हैं वैसे ही वहां भी रही तो जन्नत किस बात की? इसके मानिए जन्नत उसे कहते हैं कि जहां पर ना कोई मुश्किल हो, ना कोई परेशानी हो, ना कोई उलझन हो, सिर्फ तू हो और खुदा हो, है ना, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। तो अगर कोई शख्स अपनी हयात को इसी तरीके से यहां ढाल ले जाए तो उसे यहां की जिंदगी भी जन्नत ही रहेगी, जहन्नम नहीं बन सकती, यहां की जिंदगी भी जन्नत रहेगी। शायद अब प्रूफ में एक बात आपको पेश कर रहे हैं, शायद इसी नुक्ते से आगाही थी हजरत फिज़ा को। आप तारीख हजरत फिज़ा में देखिए, एक सहाबी हैं गुजरे रसूलल्लाह के, अब्दुल्लाह इब्न मसूद मारूफ तरीन है, इनसे झगड़ा भी हुआ खलीफा से, खलीफा सादी ने इनको मारा भी, इनके पसलियों पर डंडे मारे, ये कूफे के गवर्नर थे पहले, और उसके बाद फिर खलीफा सालिस ने इनको वापस ले लिया और फिर इनके ऊपर इतराजा, और इन्होंने आयत के सिलसिले में एतराज किया तो उन्होंने डंडे से पिटाई भी की। अब्दुल्लाह इब्न मसूद फिज़ा, जनाब फिज़ा से फरमा रहे हैं कि फिज़ा तुम्हें मुबारक हो, तुमने बहुत ही अच्छी जगह इंतखाब कर लिया और कायदे से अपनी जन्नत संवार रही हो, यानी जन्नत मिल जाएगी तुमको वहां जाओगी तो इनकी खिदमत की वजह से। तो जनाब फिज़ा ने मुस्कुरा के कहा इब्ने मसूद बहुत भोले हो, तुम जन्नत कह रहे हो संवार रही, अरे मैं जन्नत में बैठी हूं, तो जन्नत संवार रही, जन्नत तो बैठी हुई, क्या मानिए जन्नत तो बैठी, भाई दुनिया तो हमारे लिए अजाब बनी हुई है, हमारे लिए जहन्नम लग रही है, और जनाब फिज़ा को ये जन्नत कैसे लग रही है? ये वही नुक्ता है जो अर्ज किया आपके सामने कि जिंदगी को रजायत खुदा के, सिर्फ और सिर्फ महज रजायत खुदा के मुताबिक जिंदगी को ढाल देना यही जन्नत है। चनांचे उसने कुरान में कहा है कि वादल्लाहुल मोमिनीन वल मोमिनात, देखिए यहां पर अमल सालेहात नहीं है, वादल्लाहुल मोमिनीन वल मोमिनात जन्नतिन तजरी मिन तहतिहा अलअनहार खालिदीन फीहा, अल्लाह ताला ने मोमिनीन और मोमिनात से वादा किया कि उनको जन्नत अता फरमाएगा, और वो जन्नत जिनके नीचे वो बागात, जन्नत ने बागात जिनके नीचे नहरें जारी होंगी, हमेशा हमेशा उसमें रहेंगे, और उनसे वादा किया है कि
खुद ने उनको रखेगा और जन्नत आदन में रखेगा। फीहा मसाकिन तय्यबतन, वहां पर बेहतरीन ठहरने की मसाकिन। तवज्जो करें आप, मैं यहीं पर इस्तेदाद पेश कर रहा हूं आपके सामने कि फीहा मसाकिन। हम लोग लफ्जों को मुहावरे में ढाल लेते हैं तो वहीं तक ध्यान रहता है, हकीकत लफ्ज की तरफ नहीं जानते कि भाई मुहावरा बना क्यों, मस्कन के मानी क्या है, जाए सुकून। ये मस्कन जो रहने के घर का है, ये जाए सुकून होने की वजह से इसे घर को भी मस्कन कहते हैं। तो फीहा मसाकिन तय्यबतन, वहां पर ऐसे मस्कन होंगे यानी सिर्फ सुकून ही सुकून होगा, और सुकून भी ऐसा नहीं, तय्यबतन ताहिर होगा, पाकीजा होगा, आपकी हर सांस पाकीजगी की होगी। ये इसके बाद फिर जो अलग तरीन चीज है वो है फरमाया रिज़वानुल्लाह अकबर। उसके बाद अगर आपको कोई चीज मिलेगी तो अल्लाह की मर्जी है। जन्नत में जाने के बाद इंतहाए जन्नत मर्दी परवरदिगार। तो अगर इंसान इसी दुनिया में मर्दी परवरदिगार के मुताबिक अपनी रफ्तार पैदा कर ले हयात की, तो गोया यही दुनिया उसके लिए जन्नत है। जहन्नम का तसव्वुर ही नहीं है इस दुनिया में, यही दुनिया जन्नत बन जाए। नेमतें उसके लिए फरावान है, भी अपने अख्तियार से, और खुद ही कह रहा है तुम्हारा अख्तियार है, किसी को मजबूर नहीं हो, अपने अख्तियार से जो चाहो इस कायनात में इस्तेमाल करो, मगर यह कि बस हमारी मर्जी के मुताबिक, हमारी मर्जी खुद तुम्हारा अख्तियार बनती चली जाएगी। ये बहुत बड़ी चीज है। देखिए मैंने बहुत जल्दी कह दिया, शायद आपका जहन वहां तक नहीं पहुंचा। जब मर्जी परवरदिगार के मुताबिक अपने आप को हम ढाल ले जाए, तो उसकी मर्जी के मुताबिक जैसे ही हम बन गए, वैसे ही हमारी मर्जी के मुताबिक कायनात हो गई। तो आपने हमारी मर्जी के मुताबिक कायनात हो गई, तो अब जहां जो चीज चाह इस्तेमाल कर लिया। अब करके देख लीजिए, अगर आपने कभी अपने को ऐसा ढाल लिया होता तो जरूर तुम्हारे अख्तियार में कायनात आ जाती। और जिन्होंने अपने आप को मर्जी परवरदिगार के मुताबिक ढाल लिया, कायनात का हर जर्रा उनको सलाम करने लगा, चांद भी उनके सामने झुक गया, सूरज भी उनके सामने झुक गया, जमीन भी उनका सजदा रेज हो गई। एक सलावत है मोहम्मद वाले। तो सिर्फ हमको अपने आप को इन चीजों की तरफ रखना है कि हम अपनी तमाम थर उलझने, मुश्किलें, परेशानी जो कुछ भी हैं, उन सब को अल्लाह की मर्जी के हुसूल की राह में उसके बनाए हुए कवानीन के मुताबिक ढालें और उसे हासिल करें। उनमें से एक ये, अगर आप दुनिया के देखें तो क्या फलसफा है, इसमें अल्लाह को क्या फायदा पहुंचने वाला है कि सुबह से लेकर शाम तक आप ऐसे भूखे अपने आप को मारिए, क्या उसको क्या हासिल हो जाएगा, क्या मिल जाएगा भाई? आपके भूखे रहने से ना उसको कुछ मिलने वाला है, और ना आपके यहां तक खा लेने से कुछ उसको मिलने वाला है, कोई फर्क नहीं पड़ रहा, तो क्या मिल जाएगा? अरे कानून बनाने की क्या जरूरत थी उसको, क्या हाजत थी उसको, क्या जरूरत थी उसको, कोई फायदा पहुंचने वाला है, या उसको कुछ बच जाएगा, उसकी कोई बनाई हुई चीज बचेगा क्या? तो उससे ज्यादा खराब कर देते हैं रोजा रखने के बाद, उसके बाद जो इस्तेमाल किया उसके बाद उसको जाया किया, तो बचा कहां? अगर बचने की गरज से उसने किया था तो वो भी अदा खत्म हो गया, तो कुछ तो बचा भी नहीं। मालूम है कि कोई अल्लाह का फायदा नहीं होने वाला, उसमें फायदा सरासर जो कुछ है वो खुद इंसानी और बशरी जिंदगी को फायदा है। हमारी जिस्मानी कुव्वत, जिस्मानी जरूरियात के तकाजों में से एक ये है कि रोजा रखा जाए, और रूहानी हाजत उसके तकाजों में से भी है कि रोजा रखा जाए। इंसान जब एक सरा हो जाता है किसी चीज में तो उसकी सोच एक तरफा हो जाती, जब एक तरफा हो जाता है तो दूसरे जावियों को भूल बैठता,
भूख का एहसास नहीं है, तो जब भूख का एहसास नहीं है तो भूखों का भी एहसास नहीं है, तो जानते ही नहीं भूखा किसे कहते, इसलिए उसका तो भरा हुआ, कभी उसने भूख बर्दाश्त ही नहीं की है तुझे पता ही नहीं। कम से कम अतना तरीन सुबह से शाम तक जब प्यास लगेगी और भूख लगेगी तो कम से कम भूखा भी याद आएगा कि भूख कैसी है। तो एक रंज तो यही हो गया कि गोया अल्लाह का कोई फायदा नहीं है बल्कि खुद बशरियत का फायदा है कि ये भूखा जो मालदार है उस भूखे को जो गरीब है उसको याद करेगा और फिर उसकी मुश्किल को हल करेगा। तो वह इस राह से भी खुदा जो है वो तुम्हारे बशर को फायदा पहुंचाना चाहता है। अल्लाह उसके आपकी जिंदगियों के इंशाल्लाह उस्तान आइंदा मैं इस सिलसिले में आपको कि रोजा की जिस्मानी जरूरियात और फिर रूहानी हाजत क्या है वो कल मैं बयान करूंगा, वक्त ज्यादा ना हो जाए। मुख्तसर लफ्जों में ये है कि आदाब रोजा में से ये है कि इंसान अपने आप को मुहैया करे अल्लाह की इबादत जान, यानी उस परवरदिगार की इबादत समझ करके और उसका अदना तरीन की रोजा आम जिसे कहा जाता है उलमा फुकहा उरफा के इस्तेलाह में है वो ये है कि यही जो करते हैं खाना पीना रोक देते हैं एक महदूद वक्त तक, जहां से सुबह जो सुबह सादिफ है जैसे ही तुलू हुई यानी नमाज का वक्त जो होता है उसी वक्त से आप बंद कर दें, और गुरूब सादिक तक कि जब नमाज मगरिब का वक्त दाखिल होता है तब तक आप कुछ ना खाएं, ये सीधा सीधा है। और चंद चीजें सात आठ नौ चीजें मना की गई कि ये ना करें, पानी ना पिए, खाना ना खाएं, हल्क में गुबार तक ना जाने पाए, गुस्ल ना करें, इर्तमासी डूबे नहीं अपने आप को पानी में, इधर उधर से पानी ना जाने पाए, ये सामने की चीजें जो रखी गई ये आम रोजा है। लेकिन इससे भी खासतर रोजा है, यही रोजा आपने खाली कानून फिट जो था उतना पूरा किया, लेकिन उसके अलावा ये है कि जैसे आपने खाया नहीं जैसे आपने पिया नहीं उसी तरीके से आपकी जबान भी रोजा रखी है। आपकी जबान आपका जिस्म आपके हरकात भी रोजा रखें, ये खास रोजा है। और इससे भी ज्यादा खास ये है कि अफकार भी रोजा रखें, कल्ब भी रोजा रखे, दिल भी रोजा रखे, यानी ये कि सोचे नहीं गलत, फिक्र नहीं करें गलत, गलत चीजों को जगह ना दें। ये आदाब रोजा में से है कि उस वक्त जिसने ये तीनों मराहिल पैदा कर लिए फिर उसका रोजा रोजा है, फिर अल्लाह जो है उसके लिए आवाज दे रहा है कि हर चीज का हर हुक्म का मेरे बजा लाने वाले के लिए सवाब मुअय्यन है, लेकिन असौम ली रोजा सिर्फ हमारे लिए है, वो ओजाजी बे इसकी जजा सिर्फ मैं दूंगा। मैं दूंगा क्या मतलब है, देगा तू सब में वही खोया, हम जाएंगे वहां जजा देने के लिए, जजा तो वही देगा, यहां पर मैं क्यों लगाया, यहां मुअय्यन नहीं बता दिया सबका मुअय्यन है, इस चार रकअत नमाज का सवाब ये मुअय्यन है, उसका ये मुअय्यन है, इसका ये मुअय्यन है, लेकिन इसका सवाब मुअय्यन नहीं है और ना ही मुअय्यन नहीं है बल्कि हमारे ऊपर है कि हम देंगे। अरे अल्लाह तू ही तो सबको देगा, इसमें कौन सा हमारे ऊपर लगाने की जरूरत है, तो बताना है कि वो मुअय्यन है, मुअय्यन में कम और ज्यादा नहीं हो सकता, लेकिन ये हमारे ऊपर है, हमारे फैज और रहमत से मुताल्लिक, हम कंजूस हैं लेकिन खुदा कंजूस नहीं है, वह जवाद महज है। तो किसी को नहीं पता है कि एक रोजे की जगह किस कदर देगा, अपनी सखावत पर अगर आ गया तो कायनात पूरी एक तरफ होगी और एक रोजे का सवाब एक तरफ होगा। अब बस ये कबूल हो जाए, उसके शरायत में सही है, एक शर्त है रोजे की कि सेहत यानी रोजा सही हो, एक शर्त है रोजे की कबूल होना, और एक शर्त है रोजे की
कबूल होने के अलावा दर्जा, जो मदारिज क्या है। तो पहली चीज तो ये कि रोजा सही हो उसकी शरायत, उसके शरायत में से जाहिर है जो बयान हुआ भी कि आप जो है इन चीजों को ना अंजाम दें और उस वक्त से लेकर उस वक्त तक न खाएं न पिए। और शरायत कबूलियत में से ये है कि छठे इमाम अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, मोहम्मद इब्ने मुस्लिम एक ऐसा रावी है कि जो चंद रावियों में से एक है मोहतमद तरीन इमाम का, ज़रारा के बाद मोहम्मद मुस्लिम का मरतबा आता है। आपने फरमाया कि देख रोजे के कबूल होने की शरायत में से ये हैं कि उसकी आंख भी रोजा रखती हो, उसकी जबान भी रोजा रखता हो, उसका कल्ब भी रोजा रखता हो, उसके आज़ो जवारे भी रोजा रखते हो, उसके ख्यालात अफकार भी रोजा रखते हो। जब ऐसा हो जाए इंसान तो गोया अपने परवरदिगार की याद में दिन भर गुजारा उसने, इसलिए उसने कुछ कहा ही नहीं सिवाय अल्लाह के, कुछ सुना ही नहीं सिवाय अल्लाह के, कुछ वो गया ही नहीं कदम उसका सिवाय खुदा की मर्जी के। लिहाजा दिन भर उसका जब ऐसा गुजरा तो आप शक ना करना कि खुदा रोजा कबूल करेगा कि नहीं। जब शरायत तुमने पूरे कर दिए तो ये शक करना कि कबूल करेगा कि नहीं करेगा, ये शक उसकी जात में, उसकी सखावत में, उसकी तौहीद पर, ये शक जो है तुम्हें गुमराही की तरफ ले जाएगा। भाई अब उस पर एतमाद नहीं तो किस पर एतमाद होगा? ये वादा करके फिर जानों पर, फिर जाने वालों पर तो तुम्हें इतना एतमाद है कि जिसके लिए ये है कि वो वादा करता है मगर कभी फिरता नहीं, कभी वो वादे से फिरने वाला नहीं है, लेकिन इंसान फिर जाता है तो तुम इंसान पर तो एतमाद कर रहे हो लेकिन खुदा पर एतमाद नहीं कर रहे हो। उस पर एतमाद करो और फिर उसकी जजा उससे तलब करो कि वो कैसा है। अदीदा निगरानी खत्म कलाम में मैं आपके सामने सिर्फ ये अर्ज कर रहा था कि असल जिंदगी की मुश्किलों अगर कोई हल कर सकता है जिस्मानी एतबार से, रूहानी एतबार से, तो सिर्फ ये दीन है, ये मजहब है और इसके सही रुमूस जिंदगी की मुश्किल को हल करने के अगर कोई बता सकता है तो आइम्मा मासूमीन अलैहिस्सलाम हैं कि जो सही तरीके से आपको हर मुश्किल का हल बयान कर गए। देखिए हमारी मुश्किल ये है कि हमने तहफ्फुज़ नहीं किया, बुजुर्गों ने बेचारों ने जिन्होंने अपनी जाने बड़ी तलब की है सिलसिले में कि तहफ्फुज किया है उन्होंने, पर दुश्मनों ने हमारी बताई हुई उन चीजों को आइम्मा के जाया कर दिया, हम तक नहीं पहुंच सकी। हम तलाश में हैं, हम खोज में हैं, बहुत सी मुश्किलात ऐसी हैं जिनका हल मासूमीन ने बयान किया है मगर हम तक नहीं पहुंच सका है, लेकिन उन्हीं चीजों में जो मौजूद है उसी में से हम, कुरान तो बहरहाल मौजूद है आला तरीन सोर्स और फिर मासूमीन का बयान जिस कदर मौजूद है उसी से हम निकाल के अपनी तमाम तर मुश्किलात को हल करना चाहते हैं और हल करते हैं। और अल्लाह ताला से इस सिलसिले में बदस्त दुआ कि बारे लहा हमारी तमाम मुश्किलात को बरतरफ फरमाए, खुसूसन इन मुश्किलों को सही तर्ज पर खात्मा देने वाला जो शख्स है उसको पर्दे गैब में रखा है उसको जहूर जल्द अज जल्द। बारहा तुझे वास्ता है मोहम्मद व आले मोहम्मद कि इस मुख्तसर सी इबादत को कबूल फरमा। बारहा तमाम मोमिनीन व मोमिनात जो इस जलसे में हैं उनकी तमाम हवाइज शरईया को बरला, तमाम मोमिनीन व मोमिनात जहां जहां भी कायनात में मौजूद हैं उनकी मुश्किलात को रफा फरमा, मुहब्बान आले मोहम्मद को हिफ्ज व अमान में रख, रोजाए मुकद्दस की हिफाजत फरमा। बार इलाहा तुझे वास्ता है मोहम्मद व आले मोहम्मद का कि हमारे आका का जल्द अज जल्द जहूर कर ताकि कायनात को सुकून और करार हासिल। बार इलाहा उनके असहाब व अंसार में शुमार फरमा। अल्लाहुम्मा तकब्बल मिन्नी दुआ बिहक मोहम्मद व आले ताहिरीन सलावत।